So today we are going on Kirchhoff's rule. Kirchhoff's rule please listen to analyze the difficult circuits you know like Ohm's law is simply calculation of current equivalent resistance and the voltage across any resistor we can use simple Ohm's law but when the circuit becomes complicated then it is unable to apply or simply we can say we will not feel at ease when we are discussing such a complicated circuit and for that this Kirchhoff rule is applicated so Kirchhoff rule is there are two rules the first one is called junction law it is also called Kirchhoff's current law in a circuit I can say at some place many currents will come and many currents will go out so the place where many currents meet is called junction so according to Kirchhoff's current law at any junction the sum of all the currents is zero and this will take place with sign convention that means we have to consider some convention to decide whether current is positive or negative and for that we can say all incoming currents should be taken to be positive and all outgoing currents should be taken negative if I'm writing this is I1 this is I2 this is I3 this is I4 and this is I5 then all incoming currents to the junction should be positive so I1 will be positive at first I can write mathematically sigma I is equal to 0 so if I'm writing the expansion of sigma I can write plus I1 plus I2 plus I3 plus minus I4 plus minus I5 is equal to 0 because all incoming currents are positive and outgoing currents are negative so this current are what outgoing current so these two are taken negative and finally we can have I1 plus I2 plus I3 is equal to I4 plus I5 when you transfer I4 and I5 to the right side okay so I can say these two are all incoming currents 3 are and these two are all outgoing current so we can say one another statement all incoming currents should be equal to all outgoing currents
So this may be the statement. If somebody is asking, what do you mean by KCL or right first law of Kirchhoff regarding circuit analysis, then you can say this is the statement. This can also be written. This is also correct. Okay. If you are writing this one, you have to write sign convention, you have to write mathematical expression. And this law is based on law of conservation of charge. Means what? The amount of charge coming at junction will be equal to the amount of charge leaving the junction. Okay? So this first law, which is KCL, Kirchhoff's current law, or junction law, or junction rule, is related to the current. All incoming currents is equal to all outgoing current. Now, the second law, that is called loop law, and this is also called Kirchhoff's voltage law, KVL. According to this law, in a loop, let me make a figure. This is one resistance. This is connected with a cell and a resistance. It is also connected to another cell with a resistance in this way. Say this is first cell, say this is second cell, and this one is R3. Resistances are R1, R2 and R3. So you all are knowing that the current from a cell will flow or will come out from positive terminal of a cell. So the first cell is giving you first current I1. The second cell will give you the second current I2, and they will move towards a point. This one, this will be the point. Okay, at these two points, at this point, these two currents, one I1 and another I2, will meet. Means they are incoming. Okay, and let the current in the resistance R3 is I3. Then we can say that outgoing current is I3 and incoming current is I1 and I2. So I can write I1 plus I2 is equal to I3. This is previous law, KCL. Okay. So I can either write I3 here, or we can write here I1 plus I2. Both are correct. Now, if I'm naming the ends of this circuit A, B, C, D, E, then we can say that there are two loops, loop number one, loop number two. The loop number one will be B, C, D, E, and again come to B. There will be a closed loop. And the second loop will be F and A, and then again to B. This should be a closed path. And one more loop will be made, A, C, D, F, A. So there are three loops in this circuit. And the second law of Kirchhoff is belonging to the loop, and that's why this is called loop law or loop rule. Okay, but this law is related to voltage, potential.
And that's why this is also called what? Kirchhoff's voltage law. You know that when we take a point anywhere, the potential is the property of the point. As you know that where is the point situated? You have written V is equal to 1 by 4 pi epsilon naught Q by R. So if your point is fixed, your R will be fixed, then your V will be fixed. Okay? And if you are taking another point, its potential will be different one. So if you are moving from here to here, we can say that there is the potential difference between the two points. But what will happen if we come to the same point? Suppose we are moving to through so many points, A, B, C, D, E, F, and finally I am reaching to A. So what is my initial position? A. What is my final position? A. So what is the potential difference in the complete, you know, motion? It will be zero. Okay. So in this law, actually this law is very tedious, very, you know, difficult to understand, because so many papers have written so many things. Jitne books hain, sab mein alag alag tarike se isko explain kiya gaya. But the simple thing is ki the total potential drop in a loop is zero. When you are moving from one point to another point, when the current flows, you will move in the direction of current and you will find there is the drop in the potential. Aapko pata hai current kidhar se kidhar ko move karta hai, high potential to. So, maan lijiye ye branch hai, is branch mein current agar flow ho raha hai C se D ki taraf aur main udhar ko hi chal raha hu, to C higher pe hai aur D lower pe hai. Dekh raha? Iska matlab, when we move from C to D, there will be the potential drop. फिर जब आप D से E पे आओगे, again there will be the potential drop. E से B पे आओगे, पता नहीं potential drop होगा या potential gain होगा, वो मुझे नहीं पता, पर मैं कह रहा हूँ कि मैं potential drop ही लूँगा. तो जब आप C से D, D से E, E से B, B से C पे पहुँचते हैं, हर branch पे आपको potential drop consider करना होगा, और फिर सबको जोड़ देंगे, तो आपको पता है कि कोई चेंज तो हुआ नहीं पोटेंशियल में. इसका मतलब पोटेंशियल ड्रॉप क्या होगा? जीरो. सो राइट द स्टेटमेंट, पोटेंशियल ड्रॉप इन अ लूप इज जीरो. दैट इज सिग्मा delta V is equal to 0. Sigma means sum, delta V means her branch ka potential difference ya potential drop. Jod ke kya karna hai mujhe? 0 karna hai. Sign convention pe aana padega. Sign convention, पोटेंशियल ड्रॉप, जहां पे पोटेंशियल की कमी हो, शुड बी टेकन पॉजिटिव. पोटेंशियल ड्रॉप शुड बी टेकन, मतलब पोटेंशियल कम हो रहा होगा और हम ड्रॉप को क्या लेंगे? पॉजिटिव. पोटेंशियल गेन इज टेकन टू बी निगेटिव. अगर पोटेंशियल बढ़ रहा होगा तो हम उसका साइन क्या लेंगे? माइनस. ये कन्वेंशन परंपरा, ठीक है? ओके. नाउ आपको पता है जब आपका रेजिस्टेंस होगा तो पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस रेजिस्टेंस जो होगा वो डेल्टा वी होगा, है ना भाई? पोटेंशियल ड्रॉप मतलब पोटेंशियल में होने वाला अंतर,
और रेजिस्टेंस के पोटेंशियल के बीच का अंतर कितना होता है, I into R, है ना, V is equal to IR, V क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस R, आप उसी को क्या कह रहे हो, पोटेंशियल ड्रॉप कह रहे हो, ठीक है। ये पॉजिटिव होगा अगर दिस विल बी पॉजिटिव इफ वी मूव इन द डायरेक्शन ऑफ करंट, क्यों भाई, मैंने आपको बोला जब करंट की डायरेक्शन में जाते हैं आप हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल पे जाते हैं, तो आप इन द डायरेक्शन हैं, इन द डायरेक्शन का मतलब साथ साथ, आप अगर साथ साथ हैं तो पोटेंशियल में होगी कमी, और आपने लिख रखा है कि पोटेंशियल में होने वाली कमी को किससे दिखाते हैं, पॉजिटिव, इसलिए ये प्लस होगा। अब अगर आपने अपनी चलने की दिशा अपोजिट ले ली, तो फिर आपको गेन मिलेगा, करंट के उल्टा चलने पे पोटेंशियल का क्या मिलेगा, गेन, तो वो क्या होगा, नेगेटिव। तो आप ऐसे समझ लें, ड्रॉप को थोड़े देर के लिए हम किनारे करते हैं, हम ये कहते हैं कि अगर मैं करंट के साथ मूव किया तो मेरा आई आर प्लस आएगा, और अगर मैं करंट की दिशा के उल्टा चलूंगा तो मेरा आई आर माइनस होगा, ठीक है। आपको पता है करंट सेल के अंदर भी फ्लो होता है, पता है, अगर मैंने सेल लिया और सेल के अंदर मेरा मूवमेंट ऐसे है तो मैं किधर से किधर जा रहा हूँ, पॉजिटिव का मतलब हाई पोटेंशियल, नेगेटिव का मतलब लो पोटेंशियल, तो मैं किधर से किधर जा रहा हूँ, हाई टू लो, तो ड्रॉप होगा या गेन, ड्रॉप, और ड्रॉप कैसा होगा, पॉजिटिव। इसलिए जब आप ऐसे चल रहे होंगे तो इसका जो पीडी होगा यानी पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो इसके वोल्टेज के बराबर बैटरी के, और वो एप्सिलॉन होता है प्लस में, यानी अगर आप सेल के अंदर पॉजिटिव से निगेटिव जा रहे हैं तो सेल का जो पोटेंशियल ड्रॉप मानोगे आप वो उसका ईएमएफ होगा और वो पॉजिटिव में लिया जाएगा। नेक्स्ट वन, अगर आपने सेल के अंदर ऐसे मूव किया, अब आप गेन की तरफ बढ़ रहे हैं और आपका पोटेंशियल ड्रॉप कैसा लिया जाएगा, नेगेटिव। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि करंट के साथ आप अगर चले और आपको रेजिस्टेंस मिल गया तो उसमें पोटेंशियल का ड्रॉप होगा, वो पॉजिटिव लिया जाएगा, और अगर आप उल्टा चले और रेजिस्टेंस मिल रहा है तो उसका ड्रॉप नेगेटिव लिया जाएगा, माइनस आईआर लिया जाएगा। जहाँ जहाँ सेल मिलेगा वहाँ वहाँ भी हम पोटेंशियल का ड्रॉप या गेन कंसीडर करेंगे अकॉर्डिंग टू द गिवन फिगर। जहाँ पे ना तो रेजिस्टेंस मिलेगा ना तो सेल मिलेगा वहाँ किसी तरीके का भी ड्रॉप हम कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है। अब मैं आता हूँ, फिगर आपके सामने है, मैं इस फिगर को कॉपी करके अगले पेज पे लेके जाने की कोशिश करता हूँ। ये फिगर है आपका, इस फिगर में हमें किरचॉफ का करंट लॉ तो हमने लगा ही लिया, वो तो आसान था, अभी कौन सा लॉ लगाना है, वोल्टेज लॉ, एंड नाउ आई एम गोइंग टू डू दिस। चले सबसे पहले लूप डिसाइड करते हैं, पहला वाला लूप ले लें, फॉर लूप, नाम बोलिए लूप का, बी सी डी ई बी, पूरा क्लोज कराना पड़ता है,
और जैसे नाम लिखा है वैसा ही आप अपना रास्ता कैलकुलेट करिए। पहले आप जाएंगे कहाँ से कहाँ, बी से सी। क्या आपको कोई रेजिस्टेंस मिला, क्या आपको कोई सेल मिला, इसका मतलब यहाँ पे कोई पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा। फिर आप कहाँ से कहाँ जाओगे, सी से डी जाने पे आपको एक रेजिस्टेंस मिलेगा, इसका मतलब यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप होगा और वो होगा आई इंटू आर, इसमें जाने वाला आई और इसका आर। तो आई तो आई थ्री होगा, आर आर थ्री होगा। डिसाइड ये करना है कि ये प्लस होगा या माइनस। सो आप सी से डी की तरफ जा रहे हैं, करंट भी सी से डी की तरफ जा रहा है, तो आप दोनों सेम हो, एक ही डायरेक्शन में हो, और ऐसे में ड्रॉप होता है और वो पॉजिटिव लिया जाता है। फिर आप कहाँ से कहाँ आए, डी टू ई आए, कुछ मिला नहीं मिला, इसलिए कुछ नहीं लिखना है ना। बच्चे गलती करते हैं और यहाँ पे हम लोग जानबूझ के यहाँ पे आई थ्री दिखा देते हैं, तो उनको लगता है आई थ्री तो है ही है इस ब्रांच पे, ठीक है, और वो आई थ्री लिख देते हैं क्योंकि उनको लगता है हर ब्रांच का हमें लेना है और हर ब्रांच पे लिखा है तो वो लिखना है। पर आपको पता है मुझे पोटेंशियल लिखना है, ना कि करंट लिखना है। तो मुझे ना तो यहाँ सेल मिला और ना ही रेजिस्टेंस, इसलिए ये मेरे किसी भी काम का नहीं है। अब कहाँ से कहाँ आएंगे हम, ई टू बी आएंगे, और आपको पता है सेल जितना करंट देता है उतना करंट ले लेता है, ये है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। कोई मुझे जितना चार्ज देगा उतना चार्ज वो वापस लेगा, इसका मतलब ये कि हमें बिजली का बिल नहीं देना चाहिए। कोई मेरे से जितना करंट मेरे को देगा उतना करंट वो वापस लेगा, तभी सर्किट में करंट फ्लो होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो क्या ये सच्चाई है, हमें बिजली का बिल नहीं देना चाहिए? क्यों होगी पोटेंशियल एनर्जी डिसिपेट हो? तो हम किसका बिल देते हैं, हम बिजली यानी इलेक्ट्रिक करंट का देते हैं या फिर इलेक्ट्रिक पावर का देते हैं या एनर्जी कंजम्पशन का देते हैं? एनर्जी कंजम्पशन का देते हैं। बिजली का बिल कभी भी करंट का नहीं दिया जाता, दिस इज़ नॉट इलेक्ट्रिसिटी बिल, ओके, दिस इज़ इलेक्ट्रिकल एनर्जी बिल। ये जो फैन घूम रहा है इसको काम करना है, लाइट को जल करके ट्यूबलाइट को लाइट देना है, तो ये एनर्जी का लॉस करता है, ठीक है। और इस चक्कर में पावर हाउस आपको क्या करता है, एनर्जी सप्लाई करता है। आपने पढ़ा ना व्हाट इज सेल, सेल इज़ द डिवाइस दैट सप्लाइज द एनर्जी। सो व्हाट इज जनरेटर, दैट इज़ आल्सो अ टाइप ऑफ सोर्स ऑफ एनर्जी दैट सप्लाइज द एनर्जी। तो हम एनर्जी का बिल देते हैं, ओके। Now, we are coming up to here, you know, I3 is coming to the point E, then it will face the two path, one in this direction, one in this direction. So, जिसने जितना दिया है वो अपना अपना वापस लेगा, यानी इसने I1 दिया था ये I1 वापस ले लेगा, ये I2 दिया था ये I2 अपना वापस ले लेगा, ठीक है। तो अब हम आते हैं ई टू बी पे और देखते हैं कि सबसे पहले मुझे क्या मिलेगा, रेजिस्टेंस मिलेगा, रेजिस्टेंस का पोटेंशियल ड्रॉप आई आर होगा, यानी कितना आई वन आर वन होगा। डिसाइड करना है प्लस या माइनस, सो अगर हम साथ साथ हैं तो प्लस होगा, हम मतलब मेरे चलने की दिशा और करंट अगर साथ साथ हैं तो प्लस हो। इसके बाद क्या मिला, सेल, सेल में किधर से किधर जा रहा, माइनस टू प्लस, तो गेन मिलेगा, और गेन किस में लिखना है, नेगेटिव में रखना है, इसलिए माइनस अपसाइलन वन इज इक्वल टू व्हाट,
Now, we are coming to the second loop. For loop, loop ka naam boliye, A, B, E, F, A. ठीक है? Apply करें, कौन करेगा? Lavanis करेगा, stand up. A, B, E, F, A. दिख रहा है? चले, A से B चले. क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं. B से E चलिए. सबसे पहले क्या मिलेगा? सेल मिलेगा. ठीक है? सेल में किधर से किधर जा रहे हैं? तो ड्रॉप होगा या गेन? तो प्लस लिया जाएगा माइनस? प्लस. सो प्लस एप्सिलॉन 1. फिर इसके बाद कौन मिलेगा? रेजिस्टेंस. आप करंट के साथ जा रहे हैं या उल्टा? उल्टा जा रहे हैं. तो प्लस होगा माइनस? माइनस. व्हाट विल बी हियर? आई वन आर वन. फिर कौन सी लाइन पे आए आप? ई टू एफ. कुछ नहीं मिला. फिर कहाँ जाएंगे? एफ टू ए में सबसे पहले क्या मिलेगा? रेजिस्टेंस. कितना होगा? आई टू प्लस होगा माइनस? प्लस होगा. क्यों? क्योंकि करंट की डायरेक्शन में चल रहे हैं. और फिर आपको मिलेगा सेल. सेल के अंदर कहाँ से कहाँ जाए? माइनस से प्लस. और इसका मतलब गेन मिलेगा. और वो होता है, ठीक है, बस इतना सा ही है. ठीक है? और ये दुनिया के सबसे टफ टॉपिक्स में से एक है, पता नहीं क्यों. ठीक है? क्यों का जवाब ये है कि जितनी बुक है अरोरा, एसएल अरोरा, यू विल पिक एंड यू विल फाइंड अ न्यू स्टेटमेंट. इफ यू आर पिकिंग कंसेप्ट ऑफ फिजिक्स बाय एच सी वर्मा, इट विल गिव यू अ न्यू कंसेप्ट. इफ यू आर यू नो पिकिंग प्रदीप, यू आर गेटिंग अ न्यू स्टेटमेंट. इफ यू आर पिकिंग योर एनसीईआरटी, यू आर गेटिंग अ न्यू स्टेटमेंट. बच्चा कंफ्यूज होता है, प्लस कहाँ रखना है, माइनस कहाँ रखना है, क्योंकि अपनी स्टडी के दौरान वो दो तीन बुक तो पढ़ ही लेता है. एनसीईआरटी तो पढ़ता ही पढ़ता है, अरोरा पढ़ता ही पढ़ता है. इसके अलावा कभी फ्रेंड का मौका मिल गया तो प्रदीप भी पढ़ लेगा, कभी फ्रेंड का मौका मिल गया तो आजकल बहुत सारे क्वेश्चन आंसर बुक्स आती हैं. तो जितने बुक्स होते हैं उतने स्टेटमेंट होते हैं, उतना कन्फ्यूजन होता है. और सबका बेस पोटेंशियल ड्रॉप. अफसोस की बात यह है कि पोटेंशियल ड्रॉप का डिस्कशन किसी भी बुक में नहीं. ठीक है? द ओनली वन थिंग इज यूज इन दिस स्टेटमेंट, द टोटल पोटेंशियल ड्रॉप फॉर अ लूप इज 0. ठीक है? अब आपके एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन है. यू आर हैविंग अ बुक, एनसीईआरटी बुक? नहीं है, लाई नहीं. सो हाउ कैन आई सॉल्व द क्वेश्चन? मैं कोशिश करता हूँ, नेट पे मिलता है.